रात को सोते वक़्त अगर आपके दाँत आपस में घिसने की आवाज़ करते हैं या फिर सुबह उठते ही जॉ में पेन होता है, तो हो सकता है आपको एक कंडीशन हो जिसे कहते हैं ब्रॉक्सिज्म यानी कि टीथ ग्राइंडिंग। हार्ड फूड और स्टिकी फूड को अवॉइड कीजिए, जैसे च्युइंगम हो गए, इससे जॉ पे प्रेशर पड़ता है। और स्लीपिंग पोजीशन एडजस्ट कीजिए और अगर ज़रूरत पड़े तो फिर हॉट कंप्रेस जॉ पे यूज़ कर सकते हैं।